हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है द इन्फॉर्मर। दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद आज मैं वीडियो ये बना पा रही हूँ। इसके लिए मैं आप सबों से माफ़ी चाहती हूँ। दोस्तों, आप सबों से एक बात शेयर करना चाहती हूँ कि काफ़ी दिनों से मेरी और मेरी पूरी यूनिट की तबीयत अच्छी नहीं थी, लेकिन आप लोगों की बेस्ट विशेस की वजह से हम रिकवर हो पाए। और जैसे ही हम रिकवर हुए, हमने ये वीडियो आपके लिए बना डाला। तो इसी तरह से अपना प्यार हमारे लिए हमेशा बनाए रखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और अगर वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। द इन्फॉर्मर। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा गैजेट लेकर के आई हूँ जो म्यूज़िक लवर को बहुत पसंद आने वाला है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ कैसियो SA47 इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड की। तो चलिए कर लेते हैं फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग और देख लेते हैं कि क्या कुछ है इसमें ख़ास। तो चलिए अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये है कुछ ज्ञान की बातें और अब इसे इस कवर से भी निकाल लेते हैं। और ये रहा इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले इसके बैक पोर्शन की बात कर लेते हैं। ये देखिए, ये इसका बैक पोर्शन है जो कि ग्रे कलर की कोटिंग इसमें आप देख सकते हैं। ग्रे और ब्लैक का कॉम्बिनेशन वाकई ज़बरदस्त है दोस्तों। आप देख सकते हैं चारों तरफ यहाँ पे आपको रबड़ की ग्रिपिंग दी गई है। ये इसकी सेफ्टी के हिसाब से बनाया गया दोस्तों कि कहीं पे भी आप अगर इसे बजा रहे हैं तो ये उस जगह को ग्रिप करके रखे, पकड़ के रखे, ये फिसले नहीं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, यहाँ पर बैटरी लगाने का सिस्टम है। यहाँ पे बैटरी आप लगा सकते हैं। इसमें 6 पेंसिल बैटरी लगेगी। देखिए यहाँ पे 6 जो है वो 6 तरह के इसमें हिस्से दिए गए हैं। यहाँ पे आपको बैटरी लगानी है। देखिए मेरे पास एक बैटरी है। ये बैटरी में जो दीवार में जो घड़ी लगती है उसी की बैटरी है। इसे आपको लगाना है। प्लस माइनस का आपको खास ख्याल रखना है। प्लस और माइनस का देखिए यहाँ पे भी है और यहाँ पर भी प्लस और माइनस है। जिस साइड प्लेन वाला हिस्सा है वो प्लस है और जिस साइड स्प्रिंग निकला हुआ है वो माइनस है। आपको वैसे ही लगाना है। ये देखिए, मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। इस तरह से लगेगी। 5 बैटरीज आपको और लगानी है। और अब हमने इसे ऐसे बंद कर देना है। ये बंद हो गया। तो ये इसमें बैटरी लगी। अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, यहाँ पे आपको 2 होल्स और नज़र आ रहे हैं जिसमें कि ये हिस्सा जो है ये आपको DC 9.5 वोल्ट एडाप्टर के लिए दिया गया है और ये होल जो है ये आपको ईयरफोन के लिए दिया गया है। और अब इसके इस साइड की बात करें तो बिल्कुल प्लेन है लेकिन काफ़ी स्मूथ है, जो कि पकड़ने में काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है। इस साइड भी ये बिल्कुल प्लेन है, आप देख सकते हैं। तो ये बैक और साइड की बात हमने कर ली। अब आइए दोस्तों, इसके फ्रंट की बात कर लेते हैं। फ्रंट में सबसे पहले इसके ऊपर की और उसके बाद इसके कीबोर्ड की बात करेंगे। आप देखिए, इसके इस साइड में और इस साइड में 2 साइड आपको बहुत ही खूबसूरत से सी के शेप में डिज़ाइन देखने को मिल रहा है, जो कि स्पीकर ग्रिल है दोस्तों। एक इस साइड है और एक इस साइड है। दोनों साइड जो आपको दोनों साइड आपको 2 स्पीकर मिल रहे हैं। दोनों 8 सेंटीमीटर के हैं, एक इधर और एक इधर। तो ये तो हो गई स्पीकर की बात। अब इसके कुछ फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। ये देखिए, शुरुआत यहाँ से करते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे 10 सॉन्ग बैंक मिल रहे हैं। यहाँ पे आपको 10 गानों का या 10 इंस्ट्रूमेंटल कह सकते हैं उनका कलेक्शन मिल रहा है, जिसमें ज़्यादातर बच्चों की राइम्स है। तो इसमें से जो भी आप राइम्स बजाना चाहते हैं उसे कैसे बजाना है वो आगे मैं आपको बताऊंगी, बजा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। आप देखिए, आपको 50 पैटर्न्स या रिदम्स कह सकते हैं, वो आपको यहाँ पे 50 पैटर्न्स मिल रहे हैं। तो जिस तरह के भी आप पैटर्न्स पसंद करना चाहते हैं या बजाना चाहते हैं वो आप ये वाले बटन पैड से सेलेक्ट करके बजा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखते हैं यहाँ पे आपको 100 टोन्स मिल रही हैं। जो भी टोन्स आप पसंद करते हैं, जो भी टोन्स आप बजाना चाहते हैं वो इस बटन पैड से सेलेक्ट करके आप बजा सकते हैं। आगे देखिए, यहाँ पे आपको पावर बटन, देखिए पावर बटन का ऑफ और ऑन का सिस्टम है। यहाँ वॉल्यूम है, कम ज़्यादा, मैक्सिमम, मिनिमम, जितना आप चाहते हैं रख सकते हैं। यहाँ पे आपको एक स्क्रीन नज़र आ रही है, LCD स्क्रीन है। यहाँ पे आपको शो करेगा जब आप पावर ऑन करेंगे। तो यहाँ पे आपको 3 छोटे छोटे बटन नज़र आ रहे हैं जिसमें टोन्स हैं, ट्यून पैटर्न्स है, सॉन्ग बैंक है
तो इस तरह के 3 बटन्स हैं। एक बटन आपको ग्रीन वाला काफ़ी हाईलाइटेड बटन है, जिसमें कि आप पियानो, ऑर्गन, हारमोनियम, ये इस तरह के 3 जो टोन्स हैं या 3 जो धुनें हैं वो आप बजा सकते हैं। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑक्टोपैड के 5 तरह की वैरायटीज़ मिल रही हैं, जिसमें कि ड्रम है, तबला है, इस तरह से आपको ये 5 बटन आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। टेम्पो देखिए, यहाँ पे आपको 2 बटन टेम्पो का मिल रहा है, जिसमें कि आप कम और ज़्यादा अगर करना चाहें, टेम्पो बढ़ाना चाहें, टेम्पो मतलब अगर स्पीड आप बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, घटाना चाहें तो घटा सकते हैं, उस तरह से टेम्पो का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही यहाँ पे अगर आपको कुछ आप चाहते हैं कि कुछ पैटर्न के साथ कुछ म्यूज़िक बजाया जाए, या फिर कुछ सॉन्ग्स जो हैं उसमें कुछ पैटर्न के साथ आप अपना कुछ कलेक्शन डालना चाहते हैं, तो वो मैं आपको करके दिखाऊंगी। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे पहले आपको स्टार्ट करना होगा। बीच में अगर आप कुछ मेलोडी डालना चाहते हैं तो यहाँ से आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया इसके ऊपर का हिस्सा, और अब इसके कीबोर्ड की बात कर लेते हैं। आप ये देख लीजिए, ये इसके कीबोर्ड हैं, और कीबोर्ड तो वाकई काफ़ी शानदार है, लेकिन यहाँ पे बटन पैड भी है। तो जितनी भी चीज़ें आपको ऑन करनी है, जितनी भी चीज़ों की नंबरिंग करनी है, तो आपको बटन पैड का ही इस्तेमाल करना होगा, जिसमें कि आपको 1 से लेकर 10 तक या 9 तक कह सकते हैं, 0 यहाँ पे, तो 1 से लेकर 9 तक यहाँ पे आपको बटन्स दिए गए हैं, जो कि बटन पैड से आपको सेलेक्ट करना है। दूसरी चीज़, आपको कीबोर्ड बहुत ही स्मूथ और काफ़ी बढ़िया लुक आ रहा है इसका। देखिए, जब मैं इसे टच कर रही हूँ, जब इसे फिंगर चलाऊंगी तो काफ़ी स्मूदी लुक आ रहा है इसमें। तो ये 32 कीज़ का आपको कीबोर्ड मिल रहा है, 32 की है इसमें, जो कि मुझे लगता है कि बड़े ऑर्गन में जो फैसिलिटी या फिर बड़े ऑर्गन में जो चीज़ें आपको मिलती हैं वो ऑलमोस्ट इसमें आपको मिल जाएंगी दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इसकी ऑलमोस्ट जानकारी मैंने आपको दे दी होगी। तो चलिए अब कुछ प्रैक्टिकली बजा के देख लेते हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम कुछ बजा कर दिखाते हैं बैटरी के ज़रिए। तो अब हमने क्या करना है, सबसे पहले इसमें बैटरियों को सेट करना है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें 6 पेंसिल बैटरी लगेगी। इसमें मैंने एक बैटरी पहले से लगाई हुई है, इसी तरह से 5 बैटरी आपको और लगानी है इस तरह से। ये हमने लगा ली बैटरी, पावर ऑन कर लिया, साउंड हमने पूरा बढ़ा लिया। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये एलसीडी स्क्रीन पे आपको शो कर रहा है, यहाँ पे 000 लिखा हुआ है। इसी तरह से हमने सॉन्ग और या भी जो भी पैटर्न्स आपको बजाना है वो यहाँ पे आपको नंबरिंग आपको लिखी हुई नज़र आएगी। ये देखिए वॉल्यूम बटन, जैसा कि मैंने दिखाया था, इससे आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कम करना तो देखिए कम ज़्यादा आप यहाँ से कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको सॉन्ग बैंक के बारे बता दिया। यहाँ से आप कोई भी राइम्स अगर बजाना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सॉन्ग बैंक ऑन करके बजा सकते हैं। अब इसके सारे पैटर्न जो हैं, सारी चीज़ें जो बटन का क्या क्या इस्तेमाल है वो मैं अपने साइड से घुमा लेती हूँ और आपको बताती हूँ। अब अगर आपको ये, जैसे कि मैंने आपको 50 पैटर्न्स जो बताए थे, इसमें अब रिदम्स जो हैं, रिदम अगर आपको बजाना है तो अब यहाँ से आपको ये स्टार्ट बटन जो है यहाँ से आपको ऑन करना होगा। अब ये देखिए बज रहा है। अगर आप चाहते हैं इंडियन तो ये देखिए बज रहा है। अब इसका टेम्पो अगर आप चाहते हैं बढ़ जाए तो ये देखिए टेम्पो यहाँ लिखा है, यहाँ से बढ़ा लेंगे, बढ़ गया। घटाना चाहते हैं घटा लीजिए, घट गया। बंद करना चाहते हैं, यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप दोनों लिखा हुआ है, बंद कर लीजिए, बंद हो गया, फिर से स्टार्ट हो गया। अब आप चाहते हैं कि इस पैटर्न के साथ आप अपना भी कुछ, मतलब इसमें कुछ अपना कोई क्रिएटिविटी या कुछ आपने कुछ बजाना है तो आप कैसे बजाएंगे? तो कीबोर्ड के साथ आप बजा सकते हैं कुछ भी, जो भी आप बजाना चाहते हैं। साथ ही अगर आप ड्रम पैड वगैरह कुछ यूज़ करना चाहते हैं इसी रिदम के साथ तो बजा सकते, जैसे कि ये देखिए बजा के दिखाती हूँ। तो आप ये सारे पैड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि डफली है, तबला है,
और भी 5 तरह के आपको इसमें वैरायटीज़ देखने को मिल रही हैं। तो इस तरह से काफ़ी मुझे लगता है कि यूज़फुल हो सकता है अगर आपको सीखना चाहते हैं, आपको किसी तरह का कुछ भी बजाना नहीं आता है और आप चाहते हैं कि इसमें मेरे को कुछ गानों का कलेक्शन भी मिल जाए, कुछ इंस्ट्रूमेंटल और आपको कुछ रिदम्स पैटर्न्स भी मिल जाए, कुछ टोन्स भी मिल जाए, तो काफ़ी वैरायटीज़ है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 100 टोन्स हैं इसमें। आप 100 टोन्स में से अगर आप किसी तरह की कोई टोन बजाना चाहते हैं तो आप बजा सकते हैं। जैसे कि मैंने एक टोन सेलेक्ट की, कुछ भी और मैं अगर सेलेक्ट करके कुछ भी और दूसरा बजाना चाहूँ तो यहाँ से आप पियानो, हारमोनियम, ऑर्गन चुन सकते हैं। ये देखिए हारमोनियम बजाने के लिए यहाँ से मैंने चुना है। मुझे लगता है कि सारे इसके जो प्रोसेस है, इसके जो फंक्शन है वो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे दोस्तों। तो जिस तरह का जो भी टोन्स आप सेलेक्ट करना चाहते हैं आपको बटन पैड से ही आपको उसे चुनना होगा। चाहे आप सॉन्ग बैंक का कोई भी गाना चुनना चाहें या कोई भी पैटर्न बजाना चाहें, रिदम या पैटर्न जिसे कह सकते हैं, या फिर टोन्स, जो कुछ भी आपको पसंद है, जितना नंबरिंग यहाँ पे आपको सब में नंबरिंग दी गई है, तो जो भी आपको पसंद है आप नंबर सेलेक्ट कर लीजिए और कीपैड के ज़रिए आपको वो नंबर चेंज करना होगा। और अगर आप सिर्फ पियानो, हारमोनियम या फिर ऑर्गन बजाना चाहते हैं तो ग्रीन बटन, जो कि बहुत ही हाईलाइटर और खूबसूरत कलर है, यहाँ से आप सिंपल अगर हारमोनियम बजाना चाहते हैं तो इस तरह से आपको राइट साइड आपको प्रेस करना है। पियानो आ गया। तो इस तरह से ये वाले ग्रीन बटन से आप 3 तरह की टोन्स निकाल सकते हैं, बजा सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से इसे बैटरी से बजाया जा सकता है। अब हम इसे बजा के देख लेंगे एडॉप्टर से। तो सबसे पहले ये बैटरीज़ को मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एडॉप्टर जो है वो 9 वोल्ट 1 एम्पियर का है। इसी तरह का आपको एक एडॉप्टर लेना होगा। कुछ इस तरह का ये दिखता है और इसमें 2 पिन है। देखिए दोस्तों, एक पतला और एक मोटा। अब आपको क्या करना है, इससे आपको इस तरह से लगाना है यहाँ पर, और आपको इसे इस तरह से पावर बोर्ड में लगा देना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने अडॉप्टर से कनेक्ट कर, पावर बोर्ड से मैं अडॉप्टर लगा के इसे कनेक्ट कर दिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईलाइट हो रहा है, ये 00 लिखा हुआ, दैट मीन्स ये ऑन हो चुका है। तो ये हमने अडॉप्टर लगाकर भी इसे बजा के आपको दिखा दिया। जी हाँ दोस्तों, अब हमने प्रैक्टिकली भी कर लिया। अब मैं आपको बताऊंगी कि किन के लिए प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, इसे कैसे यूज़ करें। दोस्तों, जो बिगनर्स हैं, जो गाना सीखना चाहते हैं, गाना बजाना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही यूज़फुल है। अगर आप सिंगर हैं, आप रोज़ रियाज करते हैं, तो तानपुरा, हारमोनियम, तबला जैसी काफ़ी सारी वैरायटीज़ इसमें हैं जो कि मैंने आपको बता दी है। दोस्तों, साथ ही ये उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है जो कहीं म्यूज़िक टीचर के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं या फिर कोई सिंगिंग रियलिटी शो में जाना चाहते हैं, तो बड़े ही आसानी से एक छोटे से बैग में आप इसे कैरी कर सकते हैं। 1.2 kg इसका वेट है, जो कि बहुत ही हल्का सा है। और दोस्तों, एक बात मैं और बताना चाहती हूँ, अगर आप अपने दोस्तों के बीच क्रेज़ बनाना चाहते हैं, एक म्यूज़िकली माहौल बनाना चाहते हैं, तो भी ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। आराम से इसे कैरी कीजिए, 6 पेंसिल बैटरीज लगाइए और बस शुरू हो जाइए। साथ ही अगर आप कहीं आउटिंग का प्लान बना रहे हैं, कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हैं और टाइम लगता है कि बहुत लंबा है, तो उससे आपको इंटरटेनिंग बनाना है, तो बस ये गैजेट आपके आने वाला है बहुत ही काम। यकीन मानिए दोस्तों, इसे लेने के बाद आपको
बहुत मज़ा आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि इस कैशियो के साथ आपको ये एडॉप्टर और 6 पेंसिल बैटरीज नहीं मिल रही हैं, ये आपको अलग से लेनी पड़ेंगी। क्योंकि मुझे इस कैशियो को ऑन करना था इसलिए मैंने इसमें कनेक्ट किया, लेकिन एक बार आपको फिर से जानकारी के लिए आपको बता दूं दोस्तों कि ये कैशियो के साथ आपको एडॉप्टर और 6 पेंसिल बैटरी नहीं मिल रही है, आपको सिर्फ कैशियो मिल रहा है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस कैशियो को मैं किसी म्यूज़िक सिस्टम के साथ कनेक्ट करके आपको कुछ राइम्स या फिर कुछ गाने बजा के सुनाऊं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ताकि मैं इसके लिए एक स्पेशल वीडियो आपके लिए बना सकूं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मैंने इसकी पूरी जानकारी आपको दे दी होगी और आपको वीडियो पसंद आया होगा। और हाँ दोस्तों, हमने फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी अपना अकाउंट खोल रखा है, आप हमें वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी दोस्तों। तो दोस्तों जाते जाते एक बार फिर से कहना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।